तो गाइस अब ये इसमें प्रोग्राम हो रहा है। ये हमने फ्लक्स से प्रोग्राम की है। ये इसकी पुरानी आईसी रखी है। इसमें हम लोगों ने इसमें हमने ये और ये ऐसी लगाई है और ये इसे अभी प्रोग्राम हो रहा है। इसमें हम i10 का प्रोग्राम डाल रहे हैं और ये प्रोग्राम ले रहा है। हमने ये ऐसी नहीं लगाई है और ये प्रोग्राम हो गया, क्योंकि ये ऐसी प्रोग्रामिंग के लिए काम नहीं आती। ये मैं पहले चेक कर रहा था कि ये अगर ये प्रोग्राम हो जाए तो हम इसे लगाएं, अगर नहीं प्रोग्राम होगा तो इसमें हमको और भी कुछ देखना पड़ेगा। ओके गाइस, तो गाइस अब हम ये ऐसे ही इसमें लगाने वाले हैं और हमने इसमें को प्रोग्राम भी कर लिया है। अब बस बाकी हमारे पास बस अब यही ऐसी लगा के हम इसमें को एक फाइनल चेक करेंगे। ओके तो गाइस अभी ऐसी लग गई है। अब हम इनको सप्लाई देके चेक करेंगे। ओके गाइस, तो हमने ये ऐसी लगा ली है और हमने कनेक्शन भी कर लिया है। अब हम इसे 12 वोल्ट के अडेप्टर से चेक करेंगे कि ये अभी वर्किंग कंडीशन में आया है कि नहीं। तो अभी मैं अपना अडेप्टर ऑन करूँगा। इसमें 12 वोल्ट अभी ऑन हो गया। अभी हम चेक करेंगे। तो यहाँ पर 4.97 5 वोल्ट आ रहा है। यहाँ पर भी 5 वोल्ट आ रहा है। क्रिस्टल में देख लेते कितना वोल्ट आ रहा है। 2.4 1.9 लगभग सही है। और यहाँ पर 12 वोल्ट आ रहा है। तो लगभग सारे वोल्टेज सही बन रहे हैं। अभी हम यहाँ पर चेक करते हैं। यहाँ पर भी 5 वोल्ट बन रहे हैं। यहाँ पर भी बन रहे हैं। ओके गाइस, तो अभी तो ये सिम सही लग रहा है मुझे। अभी हम इसकी एक फ्यूल रिले चेक करते हैं। उससे पता चल जाएगा हमें कि फ्यूल आके इस हिस्से में फ्यूल की लाइन सही है कि नहीं। अगर फ्यूल आके जा रहा है तो इसी मतलब एकदम प्रॉपर वर्क कंडीशन में आ चुका है। पहले फुल डेड था। अब हम चेक करेंगे
मैं यहाँ पर अपने पावर सप्लाई ऑफ करता हूँ और अब हम इसका मैं एक बल्ब लूँगा। तो फ्यूल के लिए इसमें से अर्थिंग निकलती है, तो हम अर्थिंग के लिए इसकी जो मेन लाइन है, मैं मेन लाइन हटा के तो अभी जो ये बल्ब है वो फ्यूल लाइन में जुड़ चुका है, और अगर इसमें से अर्थिंग निकल रही है फ्यूल की तो इसमें ये बल्ब जलेगा कुछ सेकंड के लिए और फिर बंद हो जाएगा। ओके, तो मैं अब पावर सप्लाई ऑन करूँगा और अब हम चेक करेंगे। ओके, फ्यूल आके चला गया, फिर से एक बार ट्राई करेंगे। लेके गया, परफेक्ट। ऐसे ही जब गाड़ी में इग्निशन ऑन होता है तो फ्यूल इतनी देर के लिए ऑन होता है, फ्यूल मोटर, और फिर ऑफ हो जाती है। इसका मतलब ये एसी में एकदम परफेक्ट कंडीशन में आ चुका है। तो अब ये इसे हम गाड़ी स्टार्ट कर देगा। तो पहले ये इसमें फुल डेड था, अब ये फुल वर्किंग मोड में आ चुका है। इसकी हमने ये ऐसी और ये ऐसी तीनों ऐसी बदल दी है। इसमें i10 का प्रोग्राम भी डाला है। पहली नज़र में इसे देखने से ऐसा लग रहा नहीं था कि बन जाएगा, वो काफ़ी कोशिश कर दी गई थी, बोर्ड को जला दिया था, आईसियाँ जल गई थी, तो सिस्टम आईसी भी ख़राब थी, तो काफ़ी मुश्किल था ये इसमें रिपेयर करना, बट अंत में हो गया रिपेयर। तो इस वीडियो के लिए तो लाइक बनता है गाइस। तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन ऑन करो, और मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।